एवरीवन, कैसे हैं आप लोग। मैं सेतु सिंह आप लोगों के समक्ष ट्रिग्नोमेट्री के साथ पुनः उपस्थित हूँ। हम लोग दो पार्ट 001 और 002 अपलोड कर चुके हैं। आज पार्ट थर्ड है। ट्रिग्नोमेट्री आपके लिए कोई नया चैप्टर नहीं है। हमारे चैनल का पूरा नाम है सिंपल एंड इजी टेक्निक फॉर यू टेंस टू सेतु सिंह। नाम काफी बड़ा, इसलिए जब आप है सेतु सिंह टाइप करेंगे तो मैं प्रकट हो जाऊंगा यूट्यूब के अंदर। प्ले लिस्ट में जाना है, हम लोग इस पे बाद में चर्चा करेंगे। आज पार्ट 003 पे हम लोग बात करेंगे। ट्रिग्नोमेट्री 10th में आप पढ़े हुए हैं। 10th से थोड़ा सा आगे हम लोग बढ़ते हैं, 1 से बात करेंगे। अब हम लोग स्कूल आइडेंटिटी, आज भी लोग स्कूल आइडेंटिटी वेट चेंज होगा, अप्रोच अलग होगा। देखते हैं किस तरह से। वीडियो को लास्ट तक देखते रहिएगा, बीच में वीडियो को छोड़ने से आपको कोई भी बेनिफिट नहीं होगा। चलिए पहला साइन एक्स प्लस कॉसेक एक्स इक्वल टू 2। कहीं ऐसा लिखा हुआ है साइन एक्स प्लस कॉसेक एक्स इक्वल टू 2। देन फाइंड साइन एन एक्स प्लस कॉसेक एन एक्स। इसका वैल्यू क्या होगा। इस तरह का जब भी क्वेश्चन हो तो बहुत लोग कॉसेक को 1/10, बहुत ट्रेडिशनल अप्रोच से हम लोग लेके बढ़ते हैं। देखिए किस तरह मेथड 1 जो सब्जेक्टिव मेथड होता है, साइन एक्स कॉसेक एक्स को क्या लिखते हैं 1/sin x, 1/sin x इक्वल टू 2 लिखा जा सकता है। साइन एक्स को साइन एक्स से मल्टीप्लाई किए, साइन स्क्वायर एक्स प्लस 1/sin x इक्वल टू 2, साइन स्क्वायर एक्स प्लस 1 इक्वल टू 2sin x लिखा जा सकता है। साइन स्क्वायर एक्स माइनस 2sin x प्लस 1 इक्वल टू 0 लिखा जा
मेथड से अभी तुरंत देखे। अभी हम लोग यहाँ पर सब्जेक्टिव मेथड लगाए। अब इस तरफ आइए, मतलब शॉर्टकट के तरफ। क्या लिखा था? साइन एक्स प्लस कॉसेक एक्स इक्वल टू 2। ध्यान से देखिए। अच्छा, साइन एक्स प्लस कॉसेक एक्स का वैल्यू कितना है? 2। इक्वेशन का डेफिनेशन आप जानते होंगे, वेट ऑफ LHS इज इक्वल टू वेट ऑफ RHS। पॉइंट नंबर 1। पॉइंट नंबर 2, एवरी एलिमेंट शुड बी बैलेंस इन LHS एज वेल एज RHS। मतलब क्या? मतलब यह है कि इस 2 को इस तरह से लिखा जा सकता है, साइन एक्स प्लस कॉसेक एक्स। यहाँ 2 था, 2 को हम लिख सकते हैं 1 प्लस 1। साइन एक्स 1 के इक्वल, कॉसेक एक्स भी 1 के इक्वल। इस बेसिस पर हम क्या कह सकते हैं? साइन एक्स का वैल्यू 1, मतलब साइन 90। एक्स का वैल्यू कितना? 90 डिग्री। अब हमको किसका वैल्यू निकालना है? किस चीज का वैल्यू निकालना है? इस टर्म का वैल्यू निकालना है। मतलब क्या? साइन एन एक्स प्लस कॉसेक एन एक्स, साइन एन 90 कॉसेक एन 90, 1 प्लस 1 2। आंसर दोनों से सेम आया। यह लंबा अप्रोच था, यह शॉर्टकट था। तो दोनों चीज आप लोगों को सीखना है। उम्मीद करते हैं यह पहला क्वेश्चन सब्जेक्टिव और यह शॉर्ट ट्रिक आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। अब देखिए सेकेंड क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? cos x प्लस sec x इज इक्वल टू कितना? 2। देन फाइंड द वैल्यू ऑफ cos का पावर 10x प्लस sec का पावर 10x। अभी हम लोग पीछे पहला नंबर क्वेश्चन देखे हैं, बस वही टाइप है। क्यों उतना लेंथी प्रोसेस में हम लोग अब जाएंगे? हम लोग शॉर्टकट फॉर्म जो देखे थे वह देख चुके हैं। अब आप बताइए कैसे लिखेंगे? cos x, अच्छा, sec x, अच्छा, क्या लिखा है? 2। इधर कितना रेशियो है? 2 रेशियो। इधर क्या है? 2। 2 को 2 भाग में अगर हम सिगमेंटेशन कर दें, तोड़ दें, 1 प्लस 1। मतलब क्या? मतलब cos x का वैल्यू 1 है। अच्छा, तो sec x भी 1 होगा। sec x का वैल्यू भी 1 है, मतलब cos x इक्वल टू 1। cos में कितना डिग्री का वैल्यू? 1 होता है। कितना 0। cos 0, x का वैल्यू क्या हो गया? 0। अब आइए इसका वैल्यू निकालना है। किसका? cos 10x का और प्लस sec 10x का। इसके जगह बैठा दिए वैल्यू। cos 10 0, sec 10 0, cos 0 1, sec 0 1, 1 पे पावर 10, 1 पे पावर 10। कितना आंसर हो गया? 2 2 2 2 2। जल्दी से इसको उतार लें। अब देखिए यहाँ पे क्या है? tan x प्लस cot x इक्वल टू 2। इसका वैल्यू निकालना है, sin x का। स्टूडेंट परेशान हो जाते हैं, कैसे बनाएंगे? अरे वही सिस्टम है। इधर कितना रेशियो है? 2। इधर क्या है? 2। 2 को 2 इक्वल पार्ट्स में हम लोग तोड़ते हैं। कैसे लिखेंगे? tan x, अच्छा, प्लस cot x, 1 प्लस 1। अच्छा, इसका मतलब है कि tan x 1 के इक्वल है। हाँ, cot x भी 1 के इक्वल है। हाँ, tan x 1, cot x 1, tan x इक्वल टू 1, मतलब कितना? 10 45। x का वैल्यू कितना हो गया? 45 हो गया। अच्छा, अब क्या फाइंड करना है? sin x। अच्छा, sin 45 का वैल्यू 1/√2। इस क्वेश्चन का आंसर कितना हुआ? 1/√2। मुझे पता नहीं, ऐसा लग रहा है कि आप लोगों को 0 से 90 तक का वैल्यू याद है या नहीं। मैं थोड़ा चेक करूंगा। मैं यहाँ एक बार लिख दूंगा। हो सकता है मेरे कुछ चेले होंगे जिनको 0 से लेकर 90 तक का साइन, cos 10, cot sec, cosec का वैल्यू याद नहीं होगा। पहले इस 3 क्वेश्चन को कर लें, क्योंकि यहाँ डिग्री आ रहा है। अब देखिए यह क्वेश्चन क्या लिखा हुआ है? tan थीटा 3/4। अच्छा, किसका वैल्यू निकालना है? 3 sin थीटा माइनस 4 cos थीटा बाई 3 sin थीटा प्लस 4 cos थीटा। अच्छा, tan थीटा 3/4 है। tan थीटा, इसका सॉल्यूशन देखिए हम लोग मैं कर रहा हूं किस तरह। tan थीटा है 3/4,
tan थीटा कितना होता है, कितना साइन बाय कॉस, हम लोग लिख लेंगे साइन थीटा बाय कॉस थीटा 3/4। चूंकि यह रेशियो के टर्म में है इसीलिए साइन थीटा के बदले हम लोग क्या रिप्लेस कर सकते हैं 3, और कॉस थीटा के बदले क्या रिप्लेस कर सकते हैं 4। हम लोगों को इसका वैल्यू निकालना, किसका वैल्यू 3 साइन थीटा का नाम -4 कॉस थीटा का 3। साइन थीटा के बदले हम लोग क्या लिख देंगे 3 -4 कॉस थीटा के बदले में 4 बटे 3 साइन थीटा के बदले में कितना रख देंगे 3 प्लस 4 कॉस थीटा के बदले में कितना रख देंगे 4। सॉल्व कीजिए 9 - 16 9 + 16 -7/25। यह इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। उम्मीद करते हैं यह बातें आपको समझ में आ गया होगा, तो जल्दी से लिख लो मेरे चेलों। अब देखिए अभी तक हम लोग जो देखे थे कुछ क्वेश्चन डबल पार्टीशन था। अच्छा मतलब 3 में भी हो सकता है, 3 में भी हो सकता है। कोई भी क्वेश्चन ऐसे बना लेंगे, इस बात की कोई गारंटी नहीं है कोई भी क्वेश्चन आप बना लेंगे। तो कैसे जानेंगे यह मेथड कहाँ पे लगेगा। यहाँ देखिए कितना ट्रिग्नोमेट्रिकल टर्म है, रेशियो है 3, इधर कितना है 3 को आप 3 पार्ट्स में डिवाइड कीजिए। अगर वह 3 पार्ट्स में डिवाइड हुआ टुकड़ा पार्ट इसके किसी एंगल से किसी एंगल का वैल्यू हो तब यह मेथड लगेगा। अगर नहीं लगा तो आप क्या करेंगे, ट्रिग्नोमेट्री बहुत लंबा है मेरे चेलों, वहाँ बहुत सारा एक प्रोसेस है, बहुत सारा मेथड है। तो देखिए इसको किस तरह से हम लोग लिखते हैं कॉस अल्फा, अच्छा कॉस बीटा प्लस कॉस गामा। 3 को 3 इक्वल पार्ट्स में तोड़ेंगे तो 1 1 1 लिखा जा सकता है ना। कॉस अल्फा का वैल्यू 1, कॉस बीटा का वैल्यू 1, कॉस गामा का वैल्यू 1, कॉस अल्फा 1 कॉस में कितना डिग्री का वैल्यू 0 मतलब कॉस 0, तो अल्फा कितना होगा 0। कॉस बीटा भी तो 1 है, तो बीटा भी कितना होगा 0 होगा, और गामा भी कितना होगा गामा 0 होगा। तीनों का वैल्यू कितना होगा 0। अच्छा किसका वैल्यू निकालना है, इसका वैल्यू साइन 0 साइन 0 साइन 0 साइन 0 मोतीचूर का लड्डू 0 0 0 0 इक्वल टू 0। तो चूंकि आज संडे है इसीलिए हम लोग ज्यादा स्ट्रेस आप पे नहीं देना चाह रहे हैं। हम लोग आज 5 क्वेश्चन तक ही रोके। आप देखें कि यह वह क्वेश्चन था जो आप 10th में शायद बनाए होंगे, लेकिन क्या चेंज है, सॉल्विंग जो आप सॉल्व कर रहे हैं उसको हम लोगों ने चेंज किया है। वे ऑफ सॉल्विंग जो है उसको थोड़ा सा बदलने का कोशिश किया है। उम्मीद करते हैं यह जितना भी क्वेश्चन है वो आप समझ गए। कल हम लोग ट्रिग्नोमेट्री में हमने एक बात किया था कि क्या नहीं करना है। जैसे पटाखा आप छोड़ते हो लिखा रहता है चेतावनी वार्निंग डू नॉट, बस इसलिए ट्रिग्नोमेट्री के अंदर भी डू नॉट, बस थोड़ा सा 2 से 3 मिनट आप दीजिए, हम लोग डू नॉट पे बात कर लेते हैं कि ट्रिग्नोमेट्री में कहाँ कहाँ गलती होता है। अब देखिए क्या लिखा हुआ है डू नॉट, क्या लिखा है डू नॉट। ट्रिग्नोमेट्री में क्या नहीं करना है, इसीलिए मैं कहता हूँ कभी भी वीडियो को ओपन किए बंद कर दिए लास्ट तक बने रहिए। डू नॉट सबसे पहला पॉइंट नंबर 1 10th में आप बनाए होंगे साइन x इक्वल टू साइन y। मान लीजिए ऐसा लिखा हुआ है, 10th में जो गलती करते हैं बच्चे ऐसे काट देंगे, लिखेंगे x बराबर y। ऐसा कभी भी ट्रिग्नोमेट्री में कोई भी पॉसिबिलिटी नहीं है। फिर सुनिए, ऐसा नहीं किया जा सकता है ट्रिग्नोमेट्री के अंदर। तब आपके मन में सवाल हो रहा होगा ऐसा नहीं किया जा सकता, हम लोग तो लिखते थे x इक्वल टू y लिखा जा सकता है। देखिए साइन x इक्वल टू साइन y है, ये सही वे है, सॉल्यूशन भी यह सही है, कैंसिल करके नहीं, x इक्वल टू y डायरेक्टली लिख देंगे। समझ गए, यह नहीं करना है, यह सही मेथड है, यह है पहला गलती। उम्मीद करते हैं आप मेरे बात को समझ गए होंगे। फिर से मैं एक बार रिपीट कर रहा हूं, साइन x इक्वल टू साइन y है, x इक्वल टू y, सोल्यूशन सही है,
कैंसिल करके अगर लिखते हैं यह गलत है। कैसे लिखें इसको बताइए। साइन एक्स इक्वल टू साइन वाई, एक्स इक्वल टू वाई होगा। अच्छा और कहाँ कहाँ गलती होता है देखिए। पॉइंट नंबर 2 साइन एक्स बाई 2 कॉस एक्स बाई 2। सुनिएगा ध्यान से, साधारण देखने में साधारण है लेकिन बहुत असाधारण बात है। अब इस 2 से इस 2 को लोग काट देते हैं, पता नहीं चल पाता है क्या सोचते हैं। अब आप समझिए, ध्यान से सुनिए। यह 2 क्या है? कांस्टेंट। कांस्टेंट किसको कहते हैं? फिक्स्ड वैल्यू। अच्छा अब मैं आपसे पूछ रहा हूं, यह 2 क्या है? यह 2 अब बोलिएगा कांस्टेंट, लेकिन मैं कह रहा हूं यह कांस्टेंट नहीं है। कैसे नहीं है कांस्टेंट? यहाँ 2 कांस्टेंट है। अच्छा देखिए यह 2 क्यों नहीं है, कैसे नहीं है कांस्टेंट? एक्स के जगह अगर हम 60 डिग्री रख दें, 60 को यह 2 क्या कर रहा है? आधा कर दे रहा है। एक्स के जगह अगर 90 रख दें, यह 2 उसको आधा कर रहा है। वेरिएबल के साथ रहने वाला कांस्टेंट है, वेरिएबल को बदल दे रहा है, तो यह कांस्टेंट है लेकिन वेरिएबल के साथ का है। दूसरा बात, साइन के अंदर एंगल है, यह बाहर का कांस्टेंट है। कैसे कट जाएगा मेरे चेलों? तो इस तरह कैसे इसको लिखा जाएगा? यह गलत तरीका है। कैसे लिखेंगे इसको? आप कैंसिल नहीं कर सकते हैं। अच्छा कैंसिल नहीं कर सकते हैं। अच्छा पॉइंट नंबर 3, अब कहीं लिखा होता है साइन एक्स प्लस वाई, 11th में मिलेगा आपको, हम लोग इस पे चर्चा करेंगे और आप बने रहिए। इसको देखिए आप दिमाग, साइन एक्स मल्टीप्लाई कर देना, डोंट पॉसिबल, डोंट अप्लाई एक्स्ट्रापोलेट। इसके लिए ट्रिग्नोमेट्री में फार्मूला बना हुआ है, ऐसा नहीं लिखा जा सकता है। इसके लिए फार्मूला है, कभी भी डायरेक्ट x प्लस वाई, एक्स माइनस वाई से कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो को मल्टीप्लाई नहीं कर सकते हैं। अच्छा और भी कुछ बात है आइए चौथा पॉइंट, यह बहुत इंपॉर्टेंट होता है ट्रिग्नोमेट्री के अंदर, इसको हल्के में नहीं लेना है। पॉइंट नंबर 4 क्या है? पॉइंट नंबर 4 मैं आ रहा हूं, वेट, साइन एक्स प्लस साइन वाई बटे साइन एक्स माइनस साइन वाई। यहाँ 2 है, यहाँ 2 है, इसे कैंसिल कर देंगे। कैसे ही कटेगा भाई मेरे चेलों? नहीं पॉसिबल है, या रॉन्ग है। तो क्या इसको करेंगे? या 2 साइन एक्स प्लस साइन वाई बटे 2 साइन एक्स माइनस साइन वाई, इसी फॉर्म में रहेगा। अच्छा और कहाँ गलती करते हैं? देखिए साइन एक्स बटे साइन वाई ऐसे लिखा हुआ है फ्रैक्शन में, ऐसे काट देंगे। अरे रेशियो कैसे कट सकता है? आप यह सोचिए, कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो, कौन रेशियो है? साइन कॉस टेन, सेक कोसेक कॉट का बिना एंगल का कोई वैल्यू है क्या? अगर आप इसको काट दिए, कैसे काट देंगे? नहीं पॉसिबल, गलत तरीका है। कैसे लिखेंगे? तब इस तरह से लिखा रहेगा, इसको कैंसिल नहीं किया जा सकता है। अच्छा और भी गलती है क्या? हाँ है, छठा पॉइंट। यहाँ बहुत लोग गलती करते हैं। मान लीजिए यहाँ स्क्वायर दे दिया, आप भी 10th में बनाए होंगे। अब देखिए इसको कैसे बनाना है। तो साइन स्क्वायर एक्स स्क्वायर गलत है, साइन एक्स स्क्वायर यह भी गलत है। तो सही कैसे होगा? सही होगा साइन एक्स पे पावर स्क्वायर। ध्यान से सुनिएगा, कोई भी ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो पे अगर होल पावर हो तो उसको मिडिल में इस तरह से रिप्लेस कर देते हैं। मतलब क्या? साइन एक्स एक ट्रिग्नोमेट्रिकल रेशियो है, उसके मिडिल में यहाँ पे जो पावर है वह उसका होल का पावर होता है। एक और एग्जांपल दीजिए, 10x पे पावर 4 tan 4x, इस तरह से लिखा जाएगा। समझ में आ गया बात? उम्मीद करते हैं कि आज जितना बात हम लोग बोले हैं, लिखे हैं, वो आप समझ रहे होंगे। वे को थोड़ा सा बदलना। अच्छा हम लोग जो फर्स्ट में क्वेश्चन कर रहे हैं, कुछ डिग्री याद रखा, मैं ज्यादा नहीं 3 वैल्यू याद कर ले। आज संडे है, मैं ज्यादा नहीं बताऊंगा। आइए 0 डिग्री, 30 डिग्री, 45 डिग्री, 60 डिग्री, 90 डिग्री, 5 एंगल को लिखे। 10th में आप पढ़े, नया नहीं है।
साइन कॉस टेन। जल्दी से सोचना शुरू करिए। साइन 0 कितना 0, साइन 30 1/2, साइन 45 1/2, साइन 60 √3/2, साइन 90 1। कॉस का जब वैल्यू लिखेंगे उल्टा घूम जाएंगे, मतलब 90 देखिए साइन में 90 1 है, यहाँ 1, कॉस 0 का वैल्यू 1। अब कॉस 30 क्या होगा, इधर से √3/2, कॉस 45 1/2, कॉस 60 1/2, कॉस 0, कॉस 90 0। अब tan क्या होता है, साइन बाई कॉस। ध्यान से देखिए, इस तरह से लिख दी, अरे tan थीटा होता है साइन बाई कॉस, इस तरह से लिख दिए। अब देखिए किसी भी नंबर में 0 से अगर डिवाइड करेंगे 0 होगा, 2 से 2 कैंसिल हुआ 1/√3, सेम टर्म है 1 होगा, 2 से 2 कैंसिल हुआ √3, 1/0 आपको पता है इंफिनिटी होता है। तो आज का यह टास्क है मेरे चेलों, 0 से लेकर 90 तक का वैल्यू साइन कॉस टेन। जिनको याद नहीं है, निवेदन है, रिक्वेस्ट है कि आज याद कर लीजिएगा। कुछ बच्चों का कमेंट था कि हम लोग चैप्टर बनाना शुरू करें, 1 से 2 दिन वेट कीजिए। अभी हम लोग आइडेंटिटीज को मुझे बनाने दीजिए, उसके बाद चैप्टर में जाइएगा। जो भी प्रॉब्लम्स होता है कमेंट बॉक्स में डालिएगा, मैं आपको पहुंच जाऊंगा, आपको बता दूंगा। तो उम्मीद करते हैं आप जितने भी बातों को हम लोगों ने यहाँ पे रखा वो आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे। मेरे चैनल का नाम है सिंपल एंड इजी टेक्निक फॉर यू, थैंक्स टू से टू सिंह। काफी बड़ा नाम, छोटा कैसे करें, है से टू सिंह। यूट्यूब में टाइप करना, मैं प्रकट हो जाऊंगा। मेरे प्रकट होने के साथ प्ले लिस्ट को खोलना, प्ले लिस्ट में जाने के साथ क्लास 11 ट्रिग्नोमेट्री 3 पार्ट वहां मिलेगा। क्लास 11 बेसिक जो नहीं पढ़े हैं वो पढ़ लीजिए। 0 से लेकर 11 तक के पार्ट आपके यूट्यूब में अपलोड है, टेंशन नहीं लीजिए। 11th है, पढ़ाई शुरू कर दीजिए। बहुत से छात्र इस भ्रम में है कि क्लास खुलेगी पढ़ना शुरू करेंगे, अभी क्या होगा कोई नहीं कह सकता है। लॉकडाउन का पीरियड चल रहा है, मई का महीना आ गया है, पढ़ाई अब स्टार्ट कर दीजिए सिंसियरली। तक वीडियो को लास्ट तक देखिए, 5 मिनट खोले बंद कर दिए, काम नहीं चलेगा। मैं कल जो वीडियो अपलोड करूंगा पार्ट 004, वहां पे आइडेंटिटीज बताऊंगा। आइडेंटिटीज खत्म होने के साथ मैं चैप्टर को बनाने बोलूंगा। जो डाउट होगा व्हाट्सएप नंबर मैं वहां कल दे दूंगा, टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा, फिर आप हमसे प्रॉब्लम पूछ पाएंगे। सेतु सिंह 004 के साथ आप लोगों के समक्ष पुनः उपस्थित होगा, इस विश्वास के साथ कि 001 से 003 तक आप देख लिए होंगे। थैंक यू।